फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। यूं तो भोजन करने के बाद डकार आना आम बात है, लेकिन ज्यादा डकार आने से पेट की समस्याएं पैदा हो सकती हैं। इसलिए इसे अनदेखा नहीं करना चाहिए और समय रहते उपचार कराना चाहिए। इससे निजात पाने के लिए आप कुछ घरेलू नुस्खे आजमा सकते हैं। अगर डकार की समस्या बनी रहती है तो दही खाएं। दही भोजन को पचाने में सहायक है। इसमें मौजूद बैक्टीरिया पेट और आंतों से जुड़ी समस्याओं से निजात दिलाते हैं। आप चाहें तो दही की जगह छाछ या लस्सी भी पी सकते हैं। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े चबाने से डकार से राहत मिलती है। इसे तब तक चबाएं जब तक अदरक का रस ना आ जाए। अगर सिर्फ अदरक नहीं खा पाते तो इसे शहद के साथ मिलाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप चाय भी बनाकर पी सकते हैं। हैं 2 गिलास पानी में 1/4 बेकिंग सोडा और 1 छोटा चम्मच नींबू का रस मिलाएं और इसे तुरंत पी जाएं। इससे आपको झट से डकार की समस्या से राहत मिल जाएगी। पुदीना डकार और गैस से निजात दिलाने के लिए सबसे अच्छे उपाय में से एक माना जाता है। पुदीनों की पत्तियों को पानी में उबालें और सोने से पहले इसका सेवन करें। इससे आपको आराम मिलेगा। लहसुन पाचन बढ़ाता है और डकार की समस्या से भी निजात दिलाता है। इसके लिए लहसुन की एक कली को पानी के साथ निगलें। खाली पेट इसका सेवन ज्यादा लाभकारी माना जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक यू।